हाय बहन, अगर आप भी अपने रिश्तेदारों के ताने सुन के हो चुकी हैं परेशान, तो ट्राई कीजिए इस डीआईवाई मास्क को। 1 टेबलस्पून बेसन लेंगे, उसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी कॉफ़ी, पिंच ऑफ टर्मरिक एंड थोड़ा सा टमाटो जूस। ऑल्सो ऐड करेंगे थोड़ी सी दही एंड इसमें ऐड करेंगे कच्चा दूध। अगर आपको दूध पसंद नहीं है तो आप गुलाब जल भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद इसको करेंगे मिक्स मिक्स मिक्स। हाँ जी, जैसे आपके रिश्तेदारों ने आपको मिक्स कर रखा है। ये कुछ दिखेगा ऐसा एंड देन आप अपने सुंदर से चेहरे पे इसको अप्लाई कर लीजिए किसी भी ब्रश की हेल्प से या अपनी उंगलियों की हेल्प से। एंड देन इसको छोड़ देंगे आपके फेस पे कम से कम 15 से 20 मिनट के लिए एंड वाओ! टडा, आपकी स्किन लिखेगी कुछ ऐसी सुंदर हेल्दी। एंड आप अपने रिश्तेदारों को जलाने के लिए आप बिल्कुल तैयार हैं। सब्सक्राइब फॉर मोर।